खांसी की जी। बची जान बच गई। बहुत बढ़िया दवाई है। और मैंने अंग्रेजी दवाई 4-5 हज़ार की दवाइयाँ खा ली थी अच्छा। खांसी की। हाँ। और बस आराम कुछ नहीं। कुछ आराम नहीं। और इससे 4 दिन में मुझे आराम लगना शुरू हो गया और अब बिल्कुल ओके हूँ। हाँ। कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं। कहाँ से बहुत है? बेहतरीन दवाई है। मैं नागल से हूँ, नागल से। नागल देवन से हूँ। वहाँ से स्पेशल लेने आए आप दवाई? जी, स्पेशल यहीं लेने ये आया हूँ। आपको किसी ने बताया था क्या ये? जी, मुझे नागल में ही बताया था हाँ। एक ने। वो ले गए होंगे पहले यहाँ से। अच्छा। उसे भी 1 साल से खांसी थी उसको, हाँ हाँ। लड़के को 1 साल से उसे खांसी थी। और उसने बहुत दवाइयाँ खाई, अंग्रेजी दवाइयाँ 7-8 हज़ार की दवाइयाँ खाई, कोई आराम नहीं हुआ। अच्छा। फिर वो भी यहीं से यही ले गया था तो ब्रोंकोडियल। ब्रोंकोडियल। ठीक है जी। और वो 15 दिन में बिल्कुल सही हो गया वो। अच्छा। उसी ने मुझे बताया था, फिर मैं यहाँ आके ले गया था ये दवाई और अब दोबारा लेने आया है। मतलब अब बिल्कुल ठीक हो? बिल्कुल ओके हूँ, ये बिल्कुल आप भाई। जो ये है तो वैसे मैंने ले जा रहे हो? बस ऐसे ही घर में घर में बच्चों रख को के। थोड़ा एडवांस रखने के लिए, बच्चों को हो जा किसी को। मैंने बच्चों को भी दी, एक दिन खांसी होगी तो बच्चों को भी दी, बच्चों को भी सही होगी। अच्छा, चलिए अपने बच्चों को भी दी। ठीक बहुत है। बेहतरीन दवाई है। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू।